अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, डे 22 ऑफ आवर एनिमल सीरीज पार्ट 22। सो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, एक हामस्टर। सो दोस्तों आप लोगों ने कभी ना कभी ये तो सोचा ही होगा कि एक हामस्टर पूरी रात एक व्हील पर चलता रहे तो वो कितनी देर चल सकता है। सो एक एक्सपेरिमेंट के मुताबिक एक हामस्टर पूरी रात एक व्हील पर चलता रहे तो वो 8 किलोमीटर तक चल सकता है। नंबर 2, सो दोस्तों ब्लू व्हेल का दिल का वजन जो होगा 400 पाउंड तक बनता है और 400 पाउंड एक नॉर्मल कार के बराबर का वजन होता है। नंबर 3, सो दोस्तों एक गूस के दांत जो कि उनके मुंह के जबड़ों के साथ नहीं बल्कि उनकी जुबान पर होते हैं। भले ही आपको ये सुनने में अजीब लगे लेकिन ये बिल्कुल सही बात है।